हेलो स्टूडेंट्स। मैं आज आपको विद्या एकेडमी की तरफ से साइंस पढ़ाने वाला हूं। साइंस की जो किताब आज मैंने सेलेक्ट की है वो ऑक्सफोर्ड सेकेंडरी साइंस बुक 2 रिटन बाय टेरी जेनिंग्स। इस किताब का एक सेक्शन है बायोलॉजी और इसका चैप्टर 2 रेस्पिरेशन एंड एनर्जी फ्रॉम फूड। इस चैप्टर का एक टॉपिक है पेज नंबर 13 पर, डिजीजेस ऑफ द रेस्पिरेटरी सिस्टम। उसका एक सब टॉपिक है कफ्स एंड कोल्ड्स। तो शुरू करते हैं कफ्स एंड कोल्ड्स। A cough is a sudden clearing of the air passages. कफ का मतलब खांसी है। ये खांसी क्या होती है? ये जो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के एयर पैसेजेस होते हैं, यानी सांस की जो नालियां होती हैं जहां से मुंह और नाक से हवा फेफड़ों में जाती है, वहां पर कुछ चीज अटक जाती है या कोई बीमारी की वजह भी हो सकती है। तो हमारा जिस्म उसको साफ करने की कोशिश करता है और ये अचानक भी हो सकती है। और अगर उसको साफ करने की कोशिश में जो वो आवाज निकालता है या वो जो जोर लगाता है, बट coughing together with sneezing and blocked or runny nose are signs that you have cold। मगर खांसी के साथ साथ अगर छींके भी हो या तो नाक बंद हो या नाक मुसलसल बह रहा हो, तो ये अलामात हैं कि आपको जुकाम भी हो चुका है। Colds are caused by viruses which invade the cells lining the nose and throat। जुकाम जो होता है वो वायरस की वजह से होता है और ये जो वायरसेस हैं वो गले और नाक की जो दीवारें हैं, अंदरूनी दीवारें, उन पर जो सेल्स होते हैं उन पर वो हमला करता है, उसको वो ऑक्यूपाई करता है, causing them to break down, और उनको सही काम करने नहीं देता। उनको जो वायरसेस हैं वो सही काम करने नहीं देते। यहां पर ब्रेकडाउन का मतलब है कि सही या मुनासिब तरीके से काम नहीं करना या काम करना छोड़ देना। This gives you a sore throat and runny nose। इससे आपको क्या मिलता है? आपके गले में खराश होती है या उसमें दर्द महसूस होता है और आपका नाक मुसलसल बहने लगता है। As there is no cure for a cold, वैसे जुकाम के लिए कोई इलाज नहीं है। Although some medicines can relieve some of the effects of the cold, हालांकि कुछ अद्वियात हैं जो आपको जुकाम के असरात से कुछ आराम दे सकती हैं। If you are healthy, अगर आप सेहतमंद हो, your body will quickly overcome the cold viruses। अगर आपका जिस्म सेहतमंद है
इसका मतलब यह है कि आपका इम्यूनिटी पावर अच्छा है, आपका इम्यून सिस्टम अच्छा काम कर रहा है, तो आपका जिस्म एकदम जो जुकाम के वायरसेस हैं उन पर काबू पा जाएगा, उसको डिफीट कर देगा। ये एक लड़ाई होती है जो हमारे इम्यून सिस्टम और वायरसेस के दरमियान होती रहती है। वैसे मैं एक बात आपको बताता चलूं कि वायरसेस के अलावा बैक्टीरिया भी नज़ला व जुकाम का बायस बनते हैं, लेकिन ज्यादातर जो है वो वायरस इनका जिम्मेवार होता है। ईटिंग अ हेल्दी बैलेंस डाइट, अब ये हमको बता रहा है कि हमारी मदद कौन करेगा। अगर कोल्ड वायरस हमको लग गया तो कौन हमारी मदद करेगा। तो पहली बात यह है कि हमको एक सेहतमंदाना, एक तंदुरुस्त गिजा लेनी चाहिए। बैलेंस डाइट का यहां मतलब है कि वो गिजा जिसमें तमाम गिजाई अज्जा शामिल हो, जिनमें प्रोटीन, विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, मिनरल्स, फैट्स वगैरह वगैरह शामिल होते हैं। और दूसरी, ये तो एक ये पहली बात थी, और दूसरी बात यह है कि गेटिंग प्लेंटी ऑफ स्लीप, गेटिंग प्लेंटी ऑफ स्लीप, ज्यादा से ज्यादा नींद करना, ज्यादा से ज्यादा सोना, एंड फ्रेश एयर, और ताजी हवा में सांस लेना, विल ऑल हेल्प। ये सारी चीजें ये सारी चीजें आपकी मदद करेंगी। यूज अ टिश्यू और हैंडकरचीफ, अगर नजला जुकाम हो जाए, छींके आ रही हो, खांसी हो रही हो, तो आप दूसरों को बचाने के लिए एक टिश्यू इस्तेमाल करें या रूमाल इस्तेमाल करें, टू स्टॉप द वायरसेस बीइंग शॉट इनटू द एयर एंड इन्फेक्टिंग द पीपल। टिश्यू और रूमाल के इस्तेमाल से ऐसा होगा कि जो वायरसेस हैं उनको हम रोक सकते हैं कि वो तेजी से हवा में फैल नहीं जाए, और दूसरे जो आदमी हैं, घर के अफराद हों या बाहर के लोग हों, उनको बीमार ना करें। इसके बाद जो न्यू वर्ड्स हैं उनकी हम मीनिंग देखेंगे और न्यू वर्ड्स को समझने की कोशिश करेंगे। और अब हम कुछ नए अल्फाज की मीनिंग भी देखेंगे, जैसे स्नीजिंग। स्नीजिंग का मतलब है छींकना, the act of expelling a sudden and uncontrollable burst of air through the nose and the mouth। और उसके बाद ब्लॉक्ड की माना है obstructed or congested so as to make movement or flow difficult or impossible। इसकी माना है बंद। साइंस साइंस की का मतलब है इंडिकेशंस, निशानियां। इन्वेड इन्वेड का मतलब है सबजुगेट, ऑक्यूपाई, हमला करना। lining, form a layer on the inside surface of, सतह बन जाना। breakdown, suddenly cease to function, काम बंद कर देना, दुरुस्त काम नहीं करना। so of a part of one's body, painful or aching, दर्द होना, दुखना, किसी जिस्म में दर्द का एहसास होना,
या दुखना, ज्यादा तौर पर ये सोर थ्रोट यानी गले की खराश पे लिखा जाता है। क्यूर, रिलीव अ पर्सन और एनिमल ऑफ द सिम्टम्स ऑफ अ डिजीज और कंडीशन, इलाज करना, किसी जानवर या इंसान को किसी बीमारी या किसी हालत के अलामत से छुटकारा देना, आराम पहुंचाना, इलाज करना। रिलीव, रिलीव का मतलब है दर्द या मुसीबत को कम करना। cause pain, distress or difficulty to become less severe or serious. Effects, results or outcome, असरात या नताइज। overcome, succeed in dealing with a problem or difficulty, किसी मसले या मुश्किलात में कामयाब होना, उस पर काबू पाना। balanced diet, a diet consisting of a variety of different types of food and providing adequate amounts of the nutrients necessary for good health. वो खाने जिनमें सारे ग़िज़ाई अज्जा मुनासिब मिक़दार में शामिल हों। plenty of, a lot of, ज़्यादा मिक़दार में। short into, ये जो short लफ्ज़ है वो past है shoot का, जिसका मतलब है move suddenly and rapidly in a particular direction, किसी खास समत में अचानक और तेज़ी से जाना। यहाँ पर जो वायरसेस हैं वो छींक से या खांसी से हवा में तेज़ी से फैलते हैं, इसीलिए यहाँ लफ्ज़ शॉर्ट इस्तेमाल किया गया है। और उसका आखिरी वर्ड है इन्फेक्टिंग। इन्फेक्टिंग का मतलब है कि अफेक्ट अ पर्सन और ऑर्गेनिज्म ईटीसी विथ अ डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म, किसी इंसान या जानदार वगैरह को बीमारी का सबब बनने वाले जानदार से मुतासर करना, यह मतलब है कि बीमार करना, रोग में डालना, बीमार करना। तो आपको ये मेरा लेक्चर कैसा लगा, आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग।